हेलो एवरीवन, हम दिखा रहे हैं आपको कोडिन फॉस्फेट ट्रिपल एडिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। यह सिरप 60 ml की बोतल है जो कि डबल साल्ट में अवेलेबल होती है। यह सिरप हम पेशेंट को ड्राई कफ के लिए देते हैं। सूखी खांसी में दी जाने वाली सबसे बेस्ट सिरप है सूखी खांसी की, लेकिन इस सिरप को लोग नशे के रूप में यूज करने लग गए हैं, इसीलिए सरकार ने इस पे रोक लगा दी है। यह सिरप H1 ड्रग्स की गिनती में आती है, इसलिए बिना डॉक्टर की प्रिस्क्राइब के ये सिरप आपको आसानी से मिलती नहीं है, क्योंकि लोग इसको नशे के रूप में यूज लेते हैं। इसीलिए इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा कमेंट करें।